थोड़ा ये बड़ा फायर धीरे धीरे देखो फायर कब होना शुरू होगा। केशा टेंशन चार्ज रहना फास्ट चेक केशा फिर धीरे धीरे फायर बंद हो गया दोनों। देखो काला धुआं निकल रहा है वहां से। कंटिन्यू ये हवन की आग कब बुझ जाना बहुत बड़ा अपशकुन होता है। नहीं अम्मा जी, लगता है घी कम डाला है। आप चिंता मत कीजिए, कोई अपशकुन नहीं होगा। हम फिर से जला देते हैं। इधर कोई नकारात्मक शक्ति है। क्या बोली जा रही हो इतनी देर से? हाँ, चुपचाप बैठो जाके वहाँ। अरे हम तो चुपचाप हो जाएगा, लेकिन वो काला शक्ति का क्या? हम शक्ति शक्ति बोलता है। जब हवन का ऐसा अपने आप बंद हो जाता है ना, इसका मतलब यही होता है कि घर में नकारात्मक शक्ति है। पंडित हम है या तुम हो? अगर यहाँ कोई काली शक्ति होती तो उसका आभास हमें पहले ही हो चुका होता। अब आप कैसा पंडित है वो तो हम नहीं जानता, लेकिन ऐसा शुभ कार्य में सबको ऐसा काला कपड़ा पहनने के लिए बोला तो अपनी औकात मत भूलो। ये क्या बोली जा रही हो इतनी देर से? ठाकुमा आप ही बताइए, हम गलत कह रहे हैं क्या? एक और हवा का आग ऐसा बुझ जाना ये तो अशुभ होता है। ये माना जाता है कि अशुभ है। ऊपर से कालो कालो कपड़ा। ये तो बात सही है, माना तो जाता है। ये पंडित जी, यूं हवन की अग्नि का बुझ जाना कोई अच्छा संकेत नहीं दे रहा है।